हे गाइस, वेलकम टू यूट्यूब चैनल करियर विद देश। तो यार आज की वीडियो में हम यहाँ पे बात करने वाले हैं यहाँ पे जो जूनियर असिस्टेंट के लिए टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। तो जूनियर असिस्टेंट एग्जाम हुआ था उसके टाइपिंग टेस्ट की यहाँ पे इन्होंने टेंटेटिव डेट निकाल दी है। पूरे इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि कब तक आपकी जो डेट रह सकती है। तो यार अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी दबा लेना, जिससे आपको हमारे आने वाले वीडियो के सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। इसके साथ अगर आपने टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया तो वहाँ भी आप टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कर लेना। जो कोई भी स्टडी मटेरियल रहता है किसी भी एग्जाम के रिलेटेड, जेके एसएसबी के रिलेटेड, वो सारा आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएगा। और कोई भी अपडेट रहता है, कोई भी पीडीएफ रहता है जो मैंने आपको प्रोवाइड करना होता है, तो वो भी मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर देता हूँ। आप वहाँ से आके सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए यार बिना टाइम बर्बाद किए करते हैं आज की वीडियो को स्टार्ट। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जेके एसएसबी के द्वारा। एडवांस नोटिस फॉर द कंडक्ट ऑफ द टाइपिंग टेस्ट ऑफ द जूनियर पोस्ट ऑफ जूनियर असिस्टेंट। यहाँ पे इन्होंने जो डेट दी है वो दी है, टेंटेटिव डेट दिए हैं फर्स्ट वीक ऑफ द अप्रैल 2024 में आपका जो इसका टाइपिंग टेस्ट है वो हो सकता है। यानी कि आप लगा के चलिए कि जो फर्स्ट वीक है वहाँ पे आपका हो ही जाएगा। ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, हालांकि ये टेंटेटिव इन्होंने लिखा है, लेकिन इसी के आसपास जो आपको देखने को इसका एग्जाम मतलब कि इसका टाइपिंग टेस्ट देखने को मिल जाएगा। तो चलिए यार आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना। और ऐसे ही छोटे से छोटा जेके एसएसबी के रिलेटेड या जेकेपीएसआई के रिलेटेड कोई भी अपडेट जानने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा कि आपका कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।